तो दोस्तों नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, नियम से कामों में व्यस्त होंगे। आप लोग बने रहिए हमारे चैनल में, आपका स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। आप लोग बने रहिए दोस्तों। ये देखिए आप लोग का बैक कैमरा करके दिखा रहे हैं। हम लोग गाँव आ चुके हैं। मेरा नेट नहीं स्लो चल रहा है, मेरा नेट नहीं काम कर रहा है, तो मैं वीडियो नहीं बना पा रही हूँ। चलिए आप लोग को दिखा रहे हैं दोस्तों। नहीं रहते हैं घर पे तो देखिए हमारा घर का क्या हालत हुआ है। आप लोग को बैक कैमरा करके दिखा रही हूँ, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। चलिए आप लोग को दिखा रहे हैं। थोड़ा थोड़ा बारिश भी हो रही है इधर हमारे गाँव का। इधर ये देखिए दोस्तों, हमारे इधर बारिश हो रही है थोड़ा थोड़ा। आज बारिश हो रही है, अभी 1:30 बज चुकी है, बारिश इधर नहीं हो रही थी। देख सकते हैं आप लोग, इधर बारिश हो रही है थोड़ा थोड़ा। देखिए हमारे घर का तरफ देखिए आप लोग, मेरा घर कैसा टूट गया है, सब पूरा बेकार हो गया है हमारे घर नहीं रहने से। आप लोग देख सकते हैं इधर, देखिए देखिए कितना मजबूरी है। आप लोग देख सकते हैं इधर, देखिए मेरा बच्चा है, बच्चे को मेरा बुखार लग गया है। कल रात से बुखार है मेरा बच्चे को, डॉक्टर के पास ले जाएंगे। देख सकते हैं हमारा बच्चा कुछ भी नहीं खा रहा है, दवाखाने में लेकर जाएंगे बच्चे को। आप लोग दुआ कीजिए मेरा बच्चा अच्छा हो जाए, आप लोग का दुआ का ज़रूरत है दोस्तों। आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा दोस्तों, आज का वीडियो मेरा कैसा है। देखिए दोस्तों हमारे भांजी है, ये देखिए कांवर लेके लोग जा रहे हैं। हमारे भांजे चिल्ला रहे हैं भोल बम भोल बम, आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए आप लोग कितना आवाज़ कर रहा है हमारा भांजा, ये देख सकते हैं आप लोग। ये देखिए आप लोग को दिखा रहे हैं, भोल बम जा रहे हैं लोग, आवाज़ लगा रहे हैं हमारा भांजा। आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा दोस्तों, आज का वीडियो कैसा है। देख सकते हैं इतना छोटा है मेरा भांजा। लाइक